सुबह की धूप डालियों पर चमक रही थी। जोया अपने बच्चों मीठू और गुड़िया को दाना खिला रही थी। तभी मीठू ने खेलते खेलते दूर उड़ान भरी और अचानक गायब हो गया। जोया का दिल धक से रह गया। गुड़िया घबराकर माँ को देख रही थी। आसमान में हल्की हवा चल रही थी, पर माँ का मन भारी था। मीठू, तू कहाँ चला गया? जोर से आवाज तो दे। माँ, शायद झाड़ी के पीछे छिपा होगा। वो हमेशा खेल करता है। नहीं गुड़िया, आज उसकी आवाज क्यों नहीं आ रही? मेरा मन घबरा रहा है। माँ, रो मत, मैं ढूंढने चलती हूँ। नहीं, हम दोनों साथ चलेंगे, एक एक पत्ते के पीछे देखेंगे। दोनों डालियों से डालियों पर उड़ते हुए मीठू को पुकारते रहे। तभी ऊपर से कुआनी की कर्कश आवाज आई। वह डाल पर बैठी हंस रही थी। क्यों चिल्ला रही हो जोया? कहीं तुम्हारा बच्चा खो गया क्या? हाँ, मीठू नहीं मिल रहा। तू हंस क्यों रही है? कुछ देखा है क्या? मैं क्यों बताऊं? मुझे क्या फायदा तुम्हारे बच्चे से? माँ, ये कुआनी तो हमेशा बुरा बोलती है। इससे उम्मीद मत करो। सही कह रही हो बेटी, लेकिन मुझे शक है, ये कुछ जानती है। शक करना छोड़ो, अपना बच्चा संभालना सीखो, वरना दुनिया उसे निगल जाएगी। जोया का दिल कांप गया। कुआनी की बातों में डर भी छिपा था और ताना भी। तभी पास की डाल से एक हरी चमक दिखाई दी। टोटा उड़कर आया और दोनों के सामने बैठ गया। अरे बहनों, झगड़ा छोड़ो। बच्चा खो गया है तो मिलकर ढूंढना चाहिए। मैं मदद करूंगा। टोटा, तू ही बता, मेरा मीठू कहाँ है? जोया की आंखें नम थी। गुड़िया बार बार माँ को ढांढस बंधा रही थी। टोटा मीठू को ढूंढने का वादा कर चुका था, लेकिन कुआनी पास की डाल पर बैठी मजाक उड़ाती रही। तभी एक पेड़ से उल्लू भी आया। उसकी बड़ी बड़ी आंखें सबको घूर रही थी। सबका ध्यान उसी ओर गया। इतना शोर क्यों मचा रखा है? रात में भी चैन नहीं, दिन में भी नहीं। उल्लू भाई, मेरा मीठू खो गया है, कहीं दिखाई दिया क्या? बच्चे खोते नहीं, भटकते हैं। ढूंढने के लिए अक्ल चाहिए, सिर्फ आंसू नहीं। तो आप ही बताइए, हम कहाँ जाएं? हाँ, देख लिया। ये भी कह रहा है ढूंढो। आसान नहीं है बच्चा ढूंढना। मुझे मजाक नहीं चाहिए, मुझे मेरा बच्चा चाहिए। सही कहा उल्लू, तुम्हारे पास समझ है। हमें राह दिखा उल्लू। बच्चे अक्सर वही जाते हैं जहाँ चमक या खेल दिखे। मीठू शायद खेतों की तरफ गया होगा। खेत? लेकिन वहाँ तो बड़े बड़े पक्षी रहते हैं। डर से समस्या हल नहीं होती। अगर माँ सच्ची है तो रास्ता खुद मिल जाएगा। जोया ने आंसू पोंछे। उसके दिल में हिम्मत लौटी। वह उड़ने को तैयार हुई, लेकिन कुआनी फिर रास्ते में अड़ गई। इतनी जल्दी नहीं जोया, खेतों में खतरा है। हो सकता है तुम्हारा मीठू वहीं किसी के पंजों में हो। चुप रह कुआनी, तू डर दिखाकर मुझे रोक नहीं सकती। माँ, मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी। मैं भी साथ हूँ। हम सब मिलकर मीठू को ढूंढेंगे। जाओ, लेकिन याद रखो, धैर्य खोया तो बच्चा भी खो जाएगा। जोया, गुड़िया और टोटा खेतों की ओर उड़ चले। कुआनी दूर से पीछे पीछे आई। उसकी आंखों में चालाक चमक थी, जबकि उल्लू पेड़ पर बैठा धीमे स्वर में बुदबुदाया। यह खोज सिर्फ बच्चे की नहीं, यह माँ की परीक्षा भी है। जोया, गुड़िया और टोटा खेत के ऊपर उड़ते हुए धीरे धीरे नीचे उतरे।
चारों ओर पसीना और घबराहट छाई हुई थी और हवा में हल्की सी खुसर-फुसर थी। अचानक गुड़िया की नजर कुछ चमकते हुए पंखों पर पड़ी। माँ, देखो, ये तो मीठू के पंख हैं। यह सही है, ये वही पंख हैं जो उसने अपनी पिछली बार उड़ान में खो दिए थे। यह तो मीठू की निशानी है। लेकिन यह सिर्फ एक पंख है। क्या यह वही पंख है जो मीठू ने खोया था या किसी और का है? नहीं, यह उसके छोटे छोटे पंख हैं जो अभी अच्छे से विकसित नहीं हुए। माँ, क्या मीठू को किसी ने पकड़ लिया है? हो सकता है कोई बड़ा पक्षी उसे पकड़ कर ले गया हो। हमें तुरंत ढूंढना होगा। तभी अचानक कोआनी वहां आकर बैठ गई। उसकी कर्कश आवाज से सब चौंक गए। उसने हंसते हुए कहा, मुझे लगता है मीठू कहीं नहीं जाएगा। उसकी किस्मत तो तय है। तुम चुप रहो कोआनी, तुम सिर्फ बुरा बोल सकती हो, लेकिन मैं अपने बच्चे को जरूर ढूंढ लूंगी। देखो जोया, दुनिया के सारे बच्चे खोते हैं। ये सब फिजूल की उम्मीद है। जोया की आंखों में गुस्सा और आक्रोश था। उसने कोआनी की बातों को नकारते हुए जोर से कहा, तुम मुझे रोक नहीं सकती। मीठू मेरी जान है और मैं उसे ढूंढने के लिए हर मुश्किल का सामना करूंगी। जोया सही कह रही है। हमें किसी भी हालत में मीठू को ढूंढना होगा। माँ, मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी। तुम अकेली नहीं हो। ध्यान रखना, कभी कभी रास्ते में जो दिखाई दे वो सच नहीं होता। अगर तुम होशियारी से काम नहीं लोगी तो उलझ जाओगी। जोया ने उल्लू की बातों पर ध्यान नहीं दिया। वह पूरी तरह से अपने बेटे को ढूंढने में लगी थी। अचानक खेत के एक कोने से हल्की सी आवाज आई। शायद मीठू ने मदद के लिए पुकारा था। वह आवाज सुनो, मीठू, मीठू।